ये है पतोरा डैम के पास शिव जी का मंदिर। अभी जाते हैं, पहले मंदिर का दर्शन कर लेते हैं, उसके बाद डैम घूमेंगे। तो बहुत हिडन सी एरिया है उड़ीसा के अंदर, जिसको मतलब वो हिडन को थोड़ा दिखाना चाहिए। ये है मंदिर शिव जी का। धूप काफ़ी ज़ोर से हो रहा है, ज़बरदस्त धूप हो रहा है। चश्मा लिया था मैं, तो लगाता कम हूँ, फिर बाद लगा दिया। तो आए मंदिर शायद इस तरफ या सामने सामने इधर का है। हाँ हाँ, जबरदस्त शिव मंदिर है ना। डैम पे नहीं पानी है सब नहीं, और भी बढ़ जाएगा तो बीच वाला जो है वो छोटा हो जाएगा। तो जबरदस्त सीन है। जो रहता होगा कौन रहता होगा बीच में आगे है वहाँ पे जो भी है, मतलब जीव जंतु भी जो रहते होंगे ना, मतलब वो ब्यूटीफुल है यार। अरे यहाँ पे देखो शिव जी का टेम्पल है, जबरदस्त। धूप आ रहा है, थोड़ा कम धूप के टाइम, मतलब दोपहर में आएंगे तो और भी अच्छा लगेगा। कम चीज़ नहीं है, काफ़ी मुश्किल लगा होगा बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ से ऊपर लेके आना सब चीज़, सीमेंट वगैरह, कम से कम हाइट तो ये इतना मतलब अच्छा रोड सर्कल भी नहीं है कि सब कुछ जल्दी से जल्दी मिल जाए। वहाँ पे भी पूरा पहाड़ ही पड़ा, आने जाने का रास्ता भी बहुत ख़राब है। सब बनते हैं सब। ये द आर्ट इज ब्यूटीफुल आर्ट। पहाड़ में बना हुआ है, पत्थर का नाम है भारदुरा डैम। और इसको मैंने अभी देखा, उनका ऑफिस में जो फोटो लगा है गुलशन कुमार जी का, और यहाँ से पूछा तो उनका कुछ अवदान था इसको बनाने में, मतलब वो यहाँ पे भी आते थे, तो इसीलिए मैं सोचा कि उनका फ़ोटो क्यों लगाना है। ज़बरदस्त डैम है पहाड़ के अंदर। ये नुआपड़ा से 15-20 किलोमीटर की दूरी पे है। ज़्यादा टाइम है, आधा घंटे का टाइम लगता है। रास्ता भी काफ़ी अच्छा है, थोड़ा बहुत ख़राब है, तो उड़ीसा टूरिज्म को थोड़ा डेवलप करना चाहिए। हम वही तो बोल रहे थे कि उड़ीसा के अंदर इतना सारे खुफिया है कि हम ये करते करते, मतलब उसको अनस्क्रीन करते करते थक जाएंगे, मगर वो थके ख़त्म नहीं होगा। चलो दोस्तों, मेरे जो भी कैप्चर हुआ मैं आपको शेयर करता हूँ। बहुत अच्छा है, एकदम साइलेंस वाला एरिया। इसके ऊपर है मंदिर, पास में मंदिर है, और यहाँ पे है वो डैम। पूरा एकदम पीस एरिया लगता है। भाई हम खड़े हैं शायद 500-600 फुट के नीचे, और भी नीचे शायद लग रहा है। ज़बरदस्त है, जैसे धूप है, जैसे बारिश के टाइम में और भी अच्छा लगता होगा। अब तो बारिश नहीं हो रहा है, थोड़ा नाराज़ हो गई बारिश जी हमारे से, नहीं तो पहले तो काफ़ी हो रहा था, आज तो नहीं होने का नहीं नाम नहीं लेते। चलो ठीक है, चलते हैं, फिर रास्ते में और कुछ मिलेगा तो आपको दिखाते हैं। ये डैम है। अच्छा, मंदिर से उतर के हम लोग को लेफ्ट साइड जाना चाहिए था, मेन वहाँ है,
ये देखिए। ओके ओके ओके, यहाँ पे डैम है। अच्छा उस साइड में हाँ ठीक है, देख तो लिया और क्या, बहुत सारा तो सीनरी, तो जबरदस्त सीनरी, उससे अच्छा और क्या है। ये एक साइड वाला कैनाल है, पावर कैनाल। हाँ मेन उधर 50 लाख का खर्चा उस टाइम पे आया था। कितना इससे लड़ा 3 लाख क्या 50 लाख। कूड़ा ये जो डैम है। हाँ 12 साल पहले। स्पोर्ट में ये बनाया 99 में जो बातिया टाइम कौन बनाया था? गुलशन कुमार। ये है वो, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी भी निकलता है, ये होता है इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी का। नीचे आ गए, ये मंदिर का मुख्यालय है और ये है मंदिर का जाने वाला रास्ता। काफ़ी गाड़ियाँ, मतलब थोड़ी थोड़ी गाड़ियाँ आ रही, इतना नहीं। चल गया उधर मेरा पैर, नंगे पे गया था ऊपर। आने के टाइम में वो कटपा या मार्बल को छोड़ा हुआ है, पूरा जला दिया। ये बॉर्डर लाइन है, यहाँ से छत्तीसगढ़ का गाड़ी भी, छत्तीसगढ़ का लोग काफ़ी आते हैं अभी। यहाँ से बॉर्डर काफ़ी दूर नहीं, 10-15 किलोमीटर की दूरी पे है बॉर्डर। और हमको लगता है कि उड़ीसा का अभी मतलब काफ़ी लोग आते होंगे, जो जानते हैं। तो जो नहीं जानते तो अलग बात है, और जो जानते हैं काफ़ी सारे लोग आते होंगे। चलो ऊपर बाहर से भी जाते हैं डैम के पास। अभी उन लोग जब आ जाएंगे तो गाड़ी में बैठ जाएंगे, अब हम पैदल जाते हैं आगे डैम के पास। क्या रहे थे आपको, चल गए यार सच में, पैर कितने लगा। तो एक मोमेंट मेरे को ऐसा लगा कि मैं गिर जाऊंगा, मैं सोच भी नहीं पाया क्या करूं, बीच में खड़ा हूँ। ऊपर जाएंगे तो फिर भी, नीचे आएंगे तो फिर भी, ऐसे करके हम आए नीचे। चलो अभी धूप का मन लगे, बारिश के बादल छाने लगे और मज़ा लगेगा, अच्छा ही लगेगा अभी। ये डैम का रोड है, देखते हैं उसके अंदर जाने देते या नहीं देते। देंगे तो देख लेंगे, इन लोग आने के लिए। ये सुना बड़ा, मतलब उस तो वहाँ से इधर लोडरा सन टाइगर फाइगर मिलते हैं तो लिखा हुआ है, और मिलते कि नहीं ये मेरे को मालूम नहीं, तो डाउट में है फिर भी। बंद है वो, रोड बंद है, यहाँ से जाती है घास के। यहाँ से हम देख, जो निषेधांचल है क्यों उसको कोशिश करेंगे तोड़ने के लिए, वो अच्छा नहीं है ना, तो मतलब आज का ब्लॉग यहीं ब्लॉग करते हैं, यहीं से ख़त्म करते हैं। प्लीज़ सपोर्ट मी, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड फॉलो मी। मेरा इंस्टाग्राम आईडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है,
please support and follow me again.